अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू A.rehman वर्ल्ड। तो जनाब ये दो पीस हैं बहुत ही खूबसूरत। एक है ग्रीन ओप्लाइन पेल फेलो और स्प्लिट ब्लू भी है ये, और ये दूसरा जो पीस है ये है ब्लू पेल फेलो स्प्लिट ओप्लाइन भी है ये। माशाल्लाह से दोनों एक्टिव और हेल्दी पीसेस हैं, और एज है इनकी अप्रॉक्सीमेटली तकरीबन 4 से 5 माह। माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत और क्वालिटी वाइज भी बहुत बेहतरीन पीस है माशाल्लाह से। जिन भाइयों को चाहिए हो और वो रब्ता कर सकते हैं मेरे नंबर पे। जज़ाकल्लाह।